Hello, my dear students. How are you all? We'll start with the language work today, okay? Second term will begin today. And the first chapter which we are going to do is gender, okay? So open your books, chapter number 5. This is the first chapter of second term. See? Page number 21, okay? So chapter number 5, gender. You are already aware about what are genders. पता है ना हाउ मेनी काइंड्स आर देयर द कॉमन काइंड्स विच वी आर गोइंग टू लर्न इन दिस चैप्टर आर विल बी टॉकिंग अबाउट मैस्कुलिन जेंडर फेमिनिन जेंडर एंड देन कॉमन जेंडर ओके जेंडर से हमें पता चलता है कि जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं पर्सन है या एनिमल है वट एवर वी आर टॉकिंग अबाउट वेदर इट इज मैस्कुलिन मैस्कुलिन इज यूज फॉर मेल्स ओके फेमिनिन इट इज यूज फॉर फीमेल्स And common gender, it is used for both. It could be male as well, male also or female also. Okay? So see, on the book here, a noun that stands for a male person or animal. Okay, person or animal it could be, is said to be of masculine gender. Okay? Examples are given, gentleman, father, brother, Prince, King, Boy. These all are male. सारे male है ना तो we call them all masculine gender. जैसे इस list में animal कौन से आ सकते हैं Tiger, ठीक है Horse. More example we'll see as we'll discuss the chapter. Then a noun that stands for a female person or animal is said to be of the feminine gender. Okay? For example, it could be लेडी जेंटलमैन से बनेगा लेडी फादर मदर मदर इज फीमेल सिस्टर प्रिंसेस ठीक है एंड सो ऑन सो दीज आर द एग्जाम्पल्स ऑफ फेमिनिन जेंडर्स नाउ कॉमन जेंडर्स आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू विच आर यूज्ड फॉर बोथ ठीक है अ नाउन दैट कैन बी यूज्ड फॉर ईदर और अ मेल और अ फीमेल पर्सन और एनिमल इज सेड टू बी ऑफ द कॉमन जेंडर ऑलराइट फॉर एग्जाम्पल टीचर Now teacher, when we say this word teacher, it could be a male also or a female also. Ma'am bhi ho sakte hai, sir bhi ho sakte hai na. So this is the common gender. ठीक है? Friend could be boy also and a girl also na. Soldier and animal. ठीक है? So these all are the examples of common gender. We'll discuss these genders in the exercises also. Now turn your pages, come to the next page. रूल्स फॉर फॉर्मिंग द फेमिनिन जेंडर अभी हमारे पास मेल जेंडर दे रखे हैं तो हमने फीमेल जेंडर्स बनाने हैं देयर आर फ्यू रूल्स गिवन हियर ठीक है सो सी लेट्स बिगिन फर्स्ट इन द फर्स्ट वी कैन ऐड ESS एट द लास्ट ऑफ द मैस्कुलिन जेंडर ठीक है उसके एंड पे हम क्या लगा सकते हैं ESS तो क्या बन जाएगा हमारा फेमिनिन जेंडर फीमेल जेंडर बन जाएगा समटाइम्स द स्पेलिंग्स में हैव टू बी चेंज्ड स्लाइटली बिफोर adding this word okay see examples are given prince likha hua hai male aur iske humne piche kya add kara ESS princess ban gaya this is used for boys and this is used for girls prince princess okay I hope it is clear then the next example waiter waitress god goddess then next rule The feminine gender of many nouns is formed differently. Sometimes we just change the whole word. Man, woman, sir, madam, uncle, aunt, husband, wife, headmaster, headmistress, hero, heroine, landlord, landlady, bridegroom, bride, nephew, niece. ठीक है इसमें हमने ESS ऐड नहीं करा है This is the second another rule. हमने पूरे का पूरा word ही change कर Next rule is animals and some birds can also be divided into masculine and feminine gender. अब मैंने हमने बोला था ना कि gender में ये भी आते हैं animals and birds. So we can divide animals और birds को भी हम कह सकते हैं कौन सा male है और कौन सा female है ठीक है This is a list of heading से पता चल रहा है masculine gender are given here and then feminine genders are given here. Same here. ठीक है So you can see. Tiger, tigress,
bull, cow, lion, lioness, fox, vixen, cock, hen. ठीक है, सो दीज आर द एग्जाम्पल्स ऑफ एनिमल्स मेल एंड फीमेल. आई होप इट इज़ क्लियर. जेंडर जो हमने इस पर पढ़े हैं, थ्री टाइप्स के हमने पढ़े हैं, मैस्कुलिन फॉर द फीमेल, देन वी हैव रेड अबाउट फेमिनिन अबाउट फॉर द सॉरी मैस्कुलिन जेंडर फॉर द मेल, फेमिनिन जेंडर फॉर द फीमेल एंड कॉमन जेंडर फॉर बोथ. ठीक है, नाउ सी लेट्स डू पार्ट ए. ठीक है, सो सी आई एम हियर ऑन पेज नंबर 22, ए पार्ट. यूज द वर्ड्स गिवन इन द बॉक्स टू कंप्लीट द मैस्कुलिन एंड फेमिनिन पेयर्स करेक्टली. नाउ यहाँ पे पेयर्स दिए हुए हैं और वर्ड्स दिए हुए हैं, वी हैव टू कंप्लीट. ठीक है, सो सी द फर्स्ट वन, गैंडर एंड देन गूज, हंस को कहते हैं. ठीक है, ये मेल है और ये फीमेल के लिए यूज होता है. बुल, ठीक है, बुल का फेमिनिन जेंडर क्या होता है, काउ, और मेल जेंडर क्या होता है, बुल. देन इसमें क्या है, एक्सरसाइज में कहीं पे हमें मेल मैस्कुलिन जेंडर दिए हुए हैं एंड इन फ्यू एग्जाम्पल्स फेमिनिन जेंडर्स आर गिवन, सो वी हैव टू चेंज अकॉर्डिंगली. लाइक हियर मेयर इज गिवन, फीमेल हॉर्स को बोलते हैं, ठीक है, मेयर, और उसके मैस्कुलिन को हम बोलते हैं स्टालिन. ठीक है, देन पीहन दिया हुआ है, इसका मेल जेंडर क्या होगा, पीकॉक. देन डक, ब्रेक. ठीक है, सो सी द नेक्स्ट लिस्ट, हियर नाउ द मेल जेंडर इज गिवन ऑफ बक एंड देन फेमिनिन क्या होगा इसका, डो. फॉक्स, विक्सन, ड्रॉन, क्वीन बी, रैम, यू एंड देन बोर, शो. ठीक है, दिस इज वन एक्सरसाइज पार्ट नंबर ए. यू ऑल आर सपोज टू रिवाइज टिल दिस. नेक्स्ट पार्ट विल कंटिन्यू इन द नेक्स्ट वीडियो. ओके, थैंक यू, हैव अ नाइस डे.